ऐसा इंसान जो एरोप्लेन को खा गया। जी हाँ, फ्रांस का माइकल लोटिटो लोहे से बनी चीजों को पनीर की तरह खाता है। यह अब तक साइकिल, बेड, टीवी और एक ताबूत भी खा चुका है। डॉक्टर ने जांच में पाया इसके पेट में मोटी मोटी परत है और इसके पेट में मौजूद एसिड साधारण लोगों की तुलना में अधिक बनता है, जिसकी वजह से वो कोई भी चीज पचा लेता है। इनकी सबसे बड़ी अचीवमेंट है एरोप्लेन को खाना। 1978 से 1918 के बीच एक हवाई जहाज के छोटे छोटे टुकड़े कर यह व्यक्ति उसे खा गया था। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी लाइक करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए।